सुन, मैं तुझे कहानी सुनाता हूं, ध्यान से सुनना, लड़कियों की तरफ मत देखना। ना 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 ना। हाँ। अंधेरी रात थी, तारे टिमटिमा रहे थे, कुत्ते भौंक रहे थे, वाहू। चोर आया, दरवाजा तोड़ा और सोना लेकर भाग गया। हाँ? बता तो मैंने क्या कहा? एक और अंधेरी रात थी, हाँ। तारे हौंक रहे थे, कुत्ते टिंगटिंगा रहे